किसान के पास एक फीनिक्स बर्ड होती है। किसान सेब बेचकर अपना गुजारा करता है। एक दिन किसान और फीनिक्स बर्ड को एक बड़ा सेब मिलता है। किसान देखकर चौंक जाता है। फिर किसान बड़े सेब को लेकर आ रहा होता है, तभी एक बड़ा कबूतर किसान से सेब को छीन ले जाता है। कबूतर सेब लेकर जा रहा होता है, तभी फीनिक्स बर्ड कबूतर के सामने आ जाती है और कबूतर से फाइट करती है और कबूतर को हरा देती है। फिर बड़े सेब को लेकर आती है और किसान को दे देती है, लेकिन किसान रोने लगता है